आज हम लोग येलो रेन लिली के सीड्स को कैसे हार्वेस्ट करते हैं वो दिखाती हूँ। ये येलो वाले रेन लिली के सीड्स हैं और ये पक चुके हैं अब। और ये देखिए इसमें ऐसे करके फट जाते हैं। पहले ग्रीन कलर के होते हैं, फिर उसके बाद में ये सारे ब्लैक हो जाते हैं। जब ब्लैक हो जाते हैं तो ये रेडी होते हैं डिस्पर्स करने के लिए। ऐसे ही खुल जाते हैं, छूते ही निकल जाते हैं और बहुत ईज़िली इसका प्रोपगेशन हो जाता है। इसके बल्ब्स को डेवलप होने में करीब 1 साल लगता है। उसके बाद खूब सारी फ्लावरिंग होती है। ये सीड्स आपको ऑनलाइन भी मिल सकते हैं और नर्सरी में मिल जाते हैं।